Hello kids, how are you? How are you parents? Okay, so let's start our session with nothing but our stretching activity. So let's stretch up. Get up, get up, get up, get up, bacha. In 3, 2, 1, let's start. Stretch up, up, stretch down, down, stretch up, up, stretch down, down. Let's clap together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch up, up, stretch down, down, stretch up, up, stretch down, down. Let's punch together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch left, left, stretch right, right, stretch left, left, stretch right, right. Let's kick together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Stretch left, left, stretch right, right, stretch left, left, stretch right, right. Wave hands together 5 times. 1, 2, 3, 4, 5. Yay! Okay, so kids, we have discussed about even and odd numbers, right? We'll discuss more on that only, but question specific. Okay, so this is the practice time, including the knowledge of even and odd number. So, aaj main aapka knowledge test karne wali hai even or odd pe. Ready rahiye. So, we have numbers such as 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 and 10. Right, bacha? So, if I ask you question number 1. First question is, what is the smallest? What is the smallest even number? What is the smallest even number? Smallest even number kya hota hai? जल्दी से सोच कर बताइए मैम को. व्हाट इज़ द स्मॉलेस्ट इवन नंबर? जस्ट थिंक एंड टेल मी फास्ट बच्चा, टेल मी फास्ट. यस यस यस, वेरी गुड. द स्मॉलेस्ट इवन नंबर इज 2. नाउ इफ आई आस्क यू, चेंज द क्वेश्चन, द स्मॉलेस्ट ऑड नंबर. अभी आप बताओ, व्हाट इज़ द स्मॉलेस्ट ऑड नंबर? स्मॉलेस्ट ऑड नंबर क्या होगा बच्चे? I'm giving you 5 counts. Jaldi se, jaldi se. 1, 2, 3, 4, 5. Kya hota hai bache? Smallest odd number. Smallest odd number 1 hota hai. So 1 kya hai bache? Sabse chota, that means smallest odd number. Right? और हमारा 2 क्या है बच्चे? व्हाट इज 2? वेरी स्मार्ट, गुड जॉब. 2 इज द स्मॉलेस्ट इवन नंबर, राइट? नाउ आई चेंज माई क्वेश्चन. माई क्वेश्चन इज क्वेश्चन नंबर 2. हाउ मैनी, how many even numbers, I'm writing no dot for numbers, short form, how many even numbers are there between 1 to 10? What's the meaning of the question? How many, how many means kitne, how many even numbers, कितने even numbers are there हैं between 1 to 10? 1 से लेकर 10 के बीच में कितने even numbers हैं? How many even numbers are there between 1 to 10? Understand it? Ma'am is giving you 5 counts.
and then tell me the answer. How many even numbers are there between 1 to 10? Aage answer? Okay, chaliye check karte hain. Even numbers, so 2. Okay, 2, then 4, then 6, then 8, then 10. Okay? So here the answer will be 1, 2, 3, 4. अब आप मुझे बताओ आपने आंसर 4 लिखा है या 5 लिखा है बच्चे? 4 लिखा है या 5 लिखा है? 5. थोड़ा सा करेक्ट करना है. यहाँ पर एक वर्ड है. There is a word between. Okay बच्चा? Between का मतलब होता है बीच में. Let's suppose हम सैंडविच खाते हैं ना. सारा स्टफिंग बिटवीन टू स्लाइस ऑफ ब्रेड होता है. दो स्लाइसेस ऑफ ब्रेड के बीच में स्टफिंग है. तो हम ब्रेड्स को जब बिटवीन की बात करेंगे, व्हाट इज, हु इज सिटिंग बिटवीन? सो लेट्स सपोज इफ आई एम सेइंग ए बी सी, इफ आई आस्क यू व्हिच लेटर इज बिटवीन ए एंड सी, व्हाट विल यू से? बी. तो जब हम बिटवीन की बात करते हैं तो हम सी को इंक्लूड नहीं करते हैं, राइट बच्चे? सो यहाँ पर बिटवीन 1 to 10, सो 1 और 10 को इंक्लूड नहीं करेंगे. सो 1 तो ऑड है, नो प्रॉब्लम, बट 10 तो इवन था, तो हम अभी इसको इंक्लूड नहीं करेंगे बिकॉज हमें बिटवीन नंबर्स जानने हैं. सो बिटवीन नंबर्स आर 1, 2, 3, 4, ओनली 4. डिड यू अंडरस्टैंड हाउ दिस आंसर कम्स? थोड़ा सा लिटिल अप है लेवल, बट आप समझ जाओगे, मुझे पता है. बिटवीन में जो हमारे ये नंबर्स होते हैं ना, 1 और 10, 1 और 10 को हम रिमूव कर देते हैं क्योंकि ये बाउंड्रीज होते हैं. बाउंड्रीज 1 और 10 के बीच में कितने नंबर्स हैं. तो हम क्या करेंगे बच्चे, हमें 10 नहीं लेना है, हमें 1 नहीं लेना है. अब इसके बीच में जो नंबर्स हैं, बिटवीन नंबर्स, सो बिटवीन वी हैव 2, 4, 6, 8. हाउ मेनी नंबर्स डू वी हैव बिटवीन 1 to 10? And even we have 1, 2, 3, 4 numbers between 1 to 10. Okay. अब मैं थोड़ा सा लैंग्वेज एक और चेंज करके आपको दूँ, इफ़ यू आर कम्फर्टेबल. ओके, हाउ मेनी इवन नंबर्स आर देर बिटवीन, मैंने ये बिटवीन रिमूव कर दिया यहाँ से, I will be using word from. How many numbers are there from 1 to 10? How many numbers are there from 1 to 10? Now tell me. 5 counts. How many even numbers are there from 1 to 10? So here आ गया आपका आंसर. ओके, 5 काउंट्स. 1, 2, 3, 4, 5. ओके, सो हाउ मेनी इवन नंबर्स आर देयर फ्रॉम 1 to 10? 1 से लेकर 10 के बीच की बात कर रहे हैं ना बच्चे, और हमें इवन नंबर्स बताने हैं. सो फ्रॉम 1 to 10, इस बार हम 1 और 10 को हटाएंगे नहीं. 1 से शुरू करना है 10 तक जाना है. हम किसी भी नंबर को रिमूव नहीं करते जब फ्रॉम होता है. फ्रॉम मीन्स वहीं से स्टार्ट ही करना है, बट बिटवीन का मतलब वो बाउंड्री है, वहाँ से स्टार्ट नहीं करना. बिटवीन मीन्स बाउंड्री, फ्रॉम मीन्स स्टार्टिंग पॉइंट. आपको पता रहेगा, आपको याद रहेगा, फ्रॉम मीन्स स्टार्टिंग पॉइंट, जहाँ से आपको स्टार्ट करना है. बिटवीन मीन्स बाउंड्री, तो इन बाउंड्रीज को नहीं लेना है. ओके, अभी आप मुझे आंसर बताओ कितने नंबर्स होंगे, कितने इवन नंबर्स होंगे फ्रॉम 1 to 10. 1 से 10 के बीच में कितने इवन नंबर्स होंगे? सो 2, 4, 6, 8 इंक्लूडिंग 10. सो नाउ द आंसर विल बी 5. ओके बच्चे, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है? वेरी गुड. नेक्स्ट क्वेश्चन मैम दे रहे हैं.
Next question, ma'am is writing. Here, or I'm just changing here only. Now I'm making it question number 3, and question number 3 is how many, not even, but odd. How many odd numbers are there between 1 to 10? How many odd numbers are there between 1 to 10? Chalo, fatafat batao ma'am ko. How many odd numbers are there between 1 to 10? Very simple, bacha. Very simple. Yes. कितने ऑड नंबर्स हैं 1 से 10 के बीच में, वी विल काउंट अगेन. हमें ध्यान रखना है इट्स बिटवीन. हियर बिटवीन में क्या करते हैं, बाउंड्रीज को रिमूव कर देते हैं. सो 1 और 10 को हम नहीं देखेंगे. 3, ओके, 3, 5, 7, 9. सो हाउ मेनी, कौन कौन से नंबर्स हैं 3, 5, 7, 9. How many numbers are there? 4. There are 4 numbers between 1 to 10 which are odd. There are 4 numbers between 1 to 10 which are odd. This is nothing to learn about. This is to understand. और मुझे पता है आपका brain बहुत sharp है और आप बहुत जल्दी जल्दी understand कर रहे हो ना. Very good. Very good, बच्चा. Okay. So now, if I ask you another question, again what I'll do, I will remove this between and write from here. Okay, bache, how many odd numbers are there from 1 to 10? Ab aap mujhe batao, 1 se 10 ke beech mein, how many odd numbers are there? Question has changed. How many odd numbers between को मैम ने कट कर दिया है. Now it is from here. Okay बच्चे, how many odd numbers are there from 1 to 10? Think and tell ma'am. Think and tell. बहुत अच्छे, very good बच्चा. Think and tell. So from में क्या करते हैं बच्चे? From means starting point. कहाँ से start करना है हमें? 1 से. कहाँ तक जाना है? 10 तक. Okay, हमें कोई भी number यहाँ पर remove नहीं करना है. अब start करते हैं. 1, even odd number है. Then 3, odd number है. 5, odd number है. 7, odd number है. 9, odd number है. So we have 1, 2, 3, 4, 5. 5 numbers which are odd from 1 to 10. So, आपको between और from का difference समझ में आया बच्चे? पक्का पक्का समझ आया? पक्का? Okay. Next question is, I'm just cleaning this. Just a second. बस आपको थोड़ा सा बियॉन्ड द बॉक्स सोचना है. और मुझे पता है मेरे बच्चे बहुत स्मार्ट हैं, बहुत इंटेलिजेंट हैं. अच्छे से आप समझ पा रहे हो ना बच्चे? वेरी गुड. नाउ राइट ऑल नंबर्स, सॉरी, राइट ऑल इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. चलो क्या लिखोगे, फटाफट नोटबुक पर लिखो. राइट ऑल इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. राइट ऑल इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. राइट ऑल इवन नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. रिटेन. चलो लेट्स चेक.
वन तो आपका ऑड नंबर है, इवन नंबर हमें लिखने हैं बच्चे, वी हैव टू राइट इवन नंबर्स. सो टू फोर सिक्स एट टेन, दीज आर फाइव इवन नंबर्स, दीज आर फाइव इवन नंबर्स. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन इज विच इवन नंबर कम्स आफ्टर टू. ओके, आफ्टर डू यू नो बिफोर आफ्टर? आफ्टर मीन्स बाद में, बिफोर मीन्स पहले. Before means which comes first, after means which comes last, after that number, that means बाद में. Okay, before after पता होगा ना बच्चे, हम अपने kindergarten में ही कर लेते हैं. Very good. Which even number comes after 2? Which even number comes after 2? चलो फटाफट सोचो. Which even number comes after 2? क्या आंसर कर दिया? चलो मैच करते हैं. सो 2 के बाद कौन सा इवन नंबर आता है बच्चे? इट्स नथिंग बट 4, राइट? इट्स नथिंग बट 4. अच्छा मैम, थोड़ा सा क्वेश्चन चेंज कर दें. Which even number comes rather than telling me after, you have to tell me before. And before 12, which even number comes before 12? Think, which even number comes before 12? अब आप सोचोगे मैम 12 तो है ही नहीं यहाँ पर. तभी तो आपको सोचना है बच्चे, सोचना है. Think, use the power of your brain. You are super power. You are super girls, super boys. Right? Very good. ठीक है, did you get the answer? So what we need to do comes before 12. Let's write numbers 2, 4, 6, 8, 10, 12. What you have to tell? The number which is even and that comes before 12. Even number जो 12 से पहले आता है, सो इट इज 10. आपने 11 तो आंसर नहीं कर दिया. हाँ हाँ, 12 से पहले 11 आता है, बट वो इवन तो नहीं होता है ना बच्चे. आपको इवन नंबर बताना है जो कि आपका 12 से पहले आए. सो इट इज 10 ओनली. एनी प्रॉब्लम? पक्का पक्का? चलो अब मैम क्वेश्चन चेंज करेंगे. राइट ऑल odd numbers from 1 to 10. Write all odd numbers from 1 to 10. चलो बताओ मुझे, फटाफट लिखो नोटबुक पे. और आप अपनी क्लास जब लेते हो ना, इस क्लास का पेरेंट्स एक छोटा सा क्लिप बना करके आप मुझे भेजेंगे जब बच्चे क्लास ले रहे हैं. और जो कुछ भी मैं बोल रही हूँ, whether they are doing or not, आप नोटबुक का इमेज ले करके भी मुझे फॉरवर्ड करेंगे. ओके, राइट ऑल ऑड नंबर्स फ्रॉम 1 to 10. डन बच्चे? चलो देखते हैं. ऑड नंबर्स हमारे 1 से लेकर 10 कौन कौन से हैं? 1, 3, 5, 7, 9. Did you write the same? Very good. Clap for bacha. Okay. Now, next question. Ready for the next question? Which odd number comes before 12? This is the question. Which odd number comes before 12? चलो मैम को फटाफट आंसर करो. विच ऑड नंबर कम्स बिफोर 12? वेरी गुड बच्चा.
What did you answer? It's 11. Yes, 12 से पहले 11 आता है और this is the only odd number which comes before 12. Okay. Now I'm changing the question again. Which odd number comes before 7? Read the question and write the answer. और मेरे साथ share करना है photo बच्चे. Which odd number comes before 7? Which odd number comes before 7? Okay, done. So we have 7 here. 7 से पहले 6 आता है, but वो even है ना. हमें odd number बताना है. So it is 5. Right, बच्चा? It is 5. Similarly, you can apply this level of thinking as per to the question. And question could be of any number. It could be a 20 number between 20 to 30. नंबर बिटवीन 30 to 40. दैट मीन्स आपको 100 स्टार्ट आपका डन होना चाहिए. कोई भी नंबर आ सकता है, कहीं से भी आ सकता है. आपको इसी तरह से लॉजिक लगाना है. ओके बच्चे, सो जस्ट मेक श्योर आपको आज का सेशन अच्छे से समझ आ जाए. नहीं समझ आता है ना, कोई प्रॉब्लम नहीं है. आप दो बार, तीन बार, चार बार, जब तक आपको नहीं समझ आ रहा है, आपके बच्चे को नहीं समझ आ रहा है, आप उसको देखो. This is the quality and beauty of the recorded lessons. कि आप एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार फिर से ज्वाइन कर सकते हो क्लास, फिर से ज्वाइन कर सकते हो, फिर से देख सकते हो. राइट? ओके, तो नेक्स्ट फटाफट मिलते हैं. Meanwhile, stay safe, stay healthy and keep learning with me and math. Bye bye.